हे गाइज, अगर आप बनाना चाहते हैं ऑफिस यूज पीसी अंडर 30,000 तो आज की डेट पे आप ले सकते हैं ये सीपीयू, जिसमें आपको मिलेगा i3 13100 प्रोसेसर, MSI Pro H610ME मदरबोर्ड, ADATA D30 16GB DDR4 3200 MHz RAM, एंड स्पोर्ट्स SL24 कैबिनेट, एंड स्पोर्ट्स VS 450L पावर सप्लायर, 500GB NVMe M.2। सो NVMe में आप अपने हिसाब से ब्रांड चूज कर सकते हैं। ये CPU आपका 29,080 में बन जाएगा। इसी तरीके के टेक रिलेटेड वीडियोज और नॉलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें।